We'll discuss about the noise pollution. Noise pollution, शब्द प्रदूषण. First sentence is a loud and unpleasant sound is called noise. गोटे उच्च एवं unpleasant असुखकर शब्द को आमे noise बोली कही था. Excessive and continuous noise that may cause adverse effects on humans and other living organisms is called noise pollution. नॉइज पोल्यूशन ये डेफिनेशन हो गला. एक्सेसिव माने अत्यधिक, कंटिन्यूअस मीन्स लगातार भाव में, एक्सेसिव कंटिन्यूअस नॉइज शब्द दैट मे कॉज एडवर्स इफेक्ट्स जहाँ एडवर्स इफेक्ट पकड़े. एडवर्स इफेक्ट कहले विपरीत प्रभाव माने सकर पॉजिटिव प्रभाव नुहे से नेगेटिव प्रभाव से एडवर्स कह जाए. ऑन ह्यूमन्स एंड अदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स मनुष्य मानक उपरे एवं अन्य जीव मानक उपरे इज कॉल्ड नॉइज पोल्यूशन. ताहाको नॉइज पोल्यूशन बोली कह जाए. ओके, यार एका बेले के पूरा सेंटेंस जो नॉइज पोल्यूशन रो एक्सेसिव एंड कंटिन्यूअस नॉइज दैट मे कॉज एडवर्स इफेक्ट ऑन ह्यूमन्स एंड अदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स इज कॉल्ड नॉइज पोल्यूशन. ओके, नेक्स्ट. नॉइज पोल्यूशन कजेस डिस्टर्बेंसेस टू ऑल लिविंग बीइंग्स स्पेशली सिक एंड एल्डरली पीपल. ये नॉइज पोल्यूशन माने शब्द प्रदूषण यह कजेस कारण होता है, कारण बनी थाए. डिस्टर्बेंसेस टू ऑल लिविंग बीइंग्स समस्त जीव जगत यह डिस्टर्बेंस तो क्रिएट करता है. मुख्यतः स्पेशली मुख्यतः सिक रोगाक्रांत लोक रोगी एंड एल्डरली पीपल एवं वृद्धा मानक वृद्धा मानक एवं रोगी मानक यह विशेष भाव में प्रभाव पकाई थाए. एवं देखा कजेस ऑफ नॉइज पोल्यूशन. जो नॉइज पोल्यूशन कारण कौन कौन. सम कजेस ऑफ नॉइज पोल्यूशन आर एज फॉलोज. केतेक कारण एगुड़ाक सब अच्छे जमी मुवमेंट ऑफ हेवी व्हीकल्स एंड ट्रेन्स. बहुत ओजनिया बड़ बड़ गाड़ी आउ ट्रेन एगुड़ाक मुवमेंट होची तेणु साउंड होची तेणु नॉइज होची. तापरे कंटिन्यूअस हॉकिंग बाय व्हीकल्स ऑन द रोड. रास्ता उपरे व्हीकल माने कंटिन्यूअसली जो पें पें तांकर हॉर्न बजाउछन्ती सेथिପାଇଁ. देन टेकिंग ऑफ एंड लैंडिंग ऑफ एयरक्राफ्ट एट एयरक्राफ्ट्स जो उड़ाजहाज एरोप्लेन हेलिकॉप्टर्स ये माने जिते टेकिंग ऑफ ऊपर को उठुवे आ जो लैंडिंग करथुवे सेते शब्द प्रदूषण होता है. नॉइज प्रोड्यूस्ड बाय मशीन्स इन फैक्ट्रीज आउ इंडस्ट्रीज कल कारखाना मानकरे जो मशीन्स अच्छी से जो शब्द तैयारी करे से. देन बस्टिंग ऑफ क्रैकर्स बाण फुटेबा मध्य नॉइज पोल्यूशन तैयारी करथाए. नॉइज प्रोड्यूस्ड बाय लाउड स्पीकर्स टेलीविजन्स रेडियोज कूलर्स एयर कंडीशनर्स एंड वाशिंग मशीन्स एमाने मध्य नॉइज पोल्यूशन तैयारी करथांती. जो स्पीकर लाउड स्पीकर जो बाजु थाए गान गीत इत्यादि टेलीविजन टीवी रेडियो कूलर आउ जो कंडीशनर एयर कंडीशनर मध्य आसते वाशिंग मशीन मध्य शब्द आसते. नॉइज प्रोड्यूस्ड एट कंस्ट्रक्शन साइट्स सच एज रोड्स फ्लाईओवर्स एंड बिल्डिंग्स ऑल्सो कजेस नॉइज पोल्यूशन. फ्लाईओवर रास्ता ऊपर रास्ता तैयारी होता है आउ जो बिल्डिंग्स गुड़ाक तैयारी होता है रोड्स तैयारी होता है सेठी नॉइज पोल्यूशन तैयारी होता है. ता देखा हार्मफुल इफेक्ट ऑफ नॉइज पोल्यूशन. यार हार्मफुल इफेक्ट कौन थाए